महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में, देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा किसरिया तलवारों का पानी। गोरा बादल चरित्र, पंडित नरेंद्र मिश्र। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थान। रावल रत्न सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, काल जयी मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। कि खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग पर एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर न पद्मिनी का डोला यदि आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर राणा रत्न सिंह का शीश कटा पाओगे, और शाही शर्त न मानी तो फिर पीछे पछताओ। यह दारुण संवाद लहर सा दौड़ गया रण भर में, यह बिजली की तरह क्षितिज से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सतीत्व मजबूर, जुल्म विजयी स्वर में बोला था। कि महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था, और था सतीत्व मजबूर, जुल्म विजयी स्वर में बोला था। रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा गढ़ छोड़ गए थे, रत्न सिंह की संध नीति से नाता तोड़ गए थे। किंतु रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, किंतु रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला। वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया। बोला मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानूं, निर्वासित हूँ राज मुकुट की हट कैसे पहचानूं। बोली पद्मिनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की यान मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो फिर पीछे पछताओगे, और जीते जी रजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो कहा किया वो माफ करो सेनानी, और यह कहकर गोरा के कदमों पर झुकी पद्मिनी रानी। यह क्या करती हो गोरा पीछे हट बोला, और रजपूती गरिमा का फिर धधक उठा था शोला। महारानी हो तुम, कि महारानी हो तुम, सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा। जब तक गोरा के कंधे पर दुर्जय शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में, देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा किसरिया तलवारों का पानी। कि राणा के सकुशल लाने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहर तक सर कटने पर भी धड़ युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, कि एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, और महाप्रलय के घोर प्रवंजन भी न रोक पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, और शंकर के डमरू में जैसे जागी वीर भवानी, जिनके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थान। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। खिलजी मचला था, कि खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ, सज गए 700 डोले, और वीर बाकुरे बादल से गोरा सेनापति बोले, खबर भेज दो खिलजी पर पद्मिनी स्वयं आती है, अन्य 700 सखियां भी वे संग लिए आती हैं। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, कि स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, और दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था, लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए, सज गई डोलियां पल में, कि एक एक कर बैठ गए, सज गई डोलियां पल में, और मर मिटने की होड़ लग गई थी मेवाड़ी तल में। हर डोली में एक वीर था चार उठाने वाले, कि हर डोली में एक वीर था चार उठाने वाले, पांचों ही शंकर की गढ़ की तरह समर मत वाले।
बजकूच शंख सैनिकों ने जय जयकार लगाई और हर हर महादेव की ध्वनि से दसों दिशा लहराई। कि गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योत की रेखा और मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग को फिर जी भर कर देखा। कर प्रणाम चढ़े घोड़ों पर सुभग अभिमानी, देशभक्त की निकल पड़े लिखने वे अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जा पहुंची डोलियां एक दिन खिलजी की सरहद में, उधर दूत भी जा पहुंचा खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई है, रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई है। एक मगर फरियाद फकत उसकी पूरी करवा दो, राणा रत्न सिंह से केवल एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा कि यह फौरन हुक्म दिया था और बड़े शान से मिलने का शाही फरमान दिया था। वह फरमान दूत ने गोरा तक पहुंचाया और गोरा झूम उठे उस क्षण बादल को पास बुलाया। बोले बेटा अब वक्त आ गया है कट मरने का, मातृभूमि में वाड़ धरा का दूध सफल करने का। यह लोहार पद्मिनी वेश में बंदी रह जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे धारेगा। यह बंधन काटेगा, हम राणा को मुक्त करेंगे, घुड़सवार कुछ आड़े में ही तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आए वे सब आंधी बन जाए और उन्हें चित्तौड़ दुर्ग तक वे सकुशल पहुंचाए। यदि भेद खुल गया वीर तो पल की देर न करना, और शाही सेना पहुंचे तो बढ़कर रण करना। राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यवन को भी उस पथ पर पांव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कट मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए। और ऐसा ही होगा काका, रजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल सीने से तुझे लगा लूं, हो ना सके शायद अब मिलन, अंतिम लाड़ लड़ा। यह कह बाहों में भरकर बादल को गले लगाया, और धरती कांप गई, अंबर का अंतस मन भर आया। सावधान कह पुनः पथ पर चढ़े सुभग अभिमानी, और देशभक्त की निकल पड़े लिखने वे अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थान। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। कि गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, और छांट छांट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। कि लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, और सेनापति की नमक हलाले देख नयन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही शंकित था, वह चट्टानी मेवाड़ी वीरों से आतंकित था। जब उसने लिया समझ कि पद्मिनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है, पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, और निकल पड़ा टिड्डी दल का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की राणा को समझाया, रण मतवाले को रोका, जब रन चित्तौड़ पठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर, और खिलजी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा, दुश्मन को भाग न जाने देना, और रत सिंह का शीश काट कर ही वीरों तम लेना। और टूट पड़ो मेवाड़ी शेरों, बादल सिंह ललकारा, हर हर महादेव का गूंजा नव बेदी जयकारा। कि निकल डोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चपकने, और काली का खप्पर भरने तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेनापति तनिक बढ़ा था, उस पर तो गोरा हिमगिर सा अड़ा खड़ा था। कहा जफर से एक कदम भी आगे बढ़ न सकोगे, और यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत करो। रत सिंह तो दूर, न उनकी छाया तुम्हें मिलेगी। दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। यह कह के महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा, और लगा काटने शीश, वही समर में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे,
कि खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे, मगर मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे अगणित पापों से, फूल खिला रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था, और बढ़ता जिधर वीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। इस भीषण रण से दहली थी दिल्ली की दीवारें, और गोरा से टकराकर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था। गोरा की जंघा पर अरि ने छिप कर वार किया था। वहीं गिरे वीरवर गोरा जफर सामने आया, और शीश काट दिया धोखा देकर मन में हर्ष आया। मगर वाह रे मेवाड़ी योद्धा का धड़ भी दौड़ा, और किया जफर पर वार कि जैसे सिर पर गिरा हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, पर जफर मोहम्मद को केवल धड़ ने निर्जीव किया था। ज्यों ही जफर कटा, ये ज्यों ही जफर कटा, शाही सेना का साहस लरजा, और काका का धड़लख बादल सिंह महारुद्र सागर जा। अरे कायरो नीच बांगड़ो, छल से रण करते हो, किस बूते पर जवा मर्द बनने का दम भरते हो। यह कहकर बादल उस क्षण बिजली बनकर के टूटा था, मानो अंबर से धरती पर अग्नि शिरा छूटा था। ज्वालामुखी फहद हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियों दोहराएंगी बादल की रणरंग कहानी। अरिका भाला लगा पेट में आते निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खिंची खड़ी थी। कसकर बांध लिया आंतों को केसरिया पगड़ी से, रणचक डिगा न वह प्रलयंकर सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, और मानो खप्पर लेकर रण में लड़ती हो आजादी। इधर वीरवर गोरा का धड़ अरिदल काट रहा था, उधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, और उस क्षण रणभूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम वही कि जो होना था, उनको तो कण कण अरियों के शोणित से धोना था। अपनी सीमा में राणा सकुशल पहुंच गए थे, गोरा बादल तिल तिल कर रण में खेत गए थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही, रत्न सिंह पर लेकिन रंजक आँच ना आने पाई। गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी, कि गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी। उसने अपनी दो ज्वलंत प्यारी मणियां खोई थी। धन्य धरा मेवाड़, धन्य गोरा बादल अभिमानी, जिनके बल से रहा पद्मिनी का सतीत्व अभिमानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थान।